यहाँ पर यह बंदा खड़ा होता है और कहता है कि 100 रुपए लगाओ और अपनी किस्मत आजमाओ। तो ये 3 आदमी आते हैं, इनमें से पहले आदमी 100 रुपए लगता है और वह आगे से देख लेता है कि यहाँ पर रुपए, तो वह हाथ मार कर निकलता है तो उसके हाथ में पर्ची आ जाती है। तो ये सोचते हैं कि मैं तो रुपए की हाथ लगाया था, ये पर्ची कैसी आए। तो फिर ये दोबारा ट्राई करता है। तो यह आदमी कहता है कि 100 रुपए में एक बार ट्राई होगा। फिर यह आदमी यहाँ से चला जाता है। फिर ये दूसरा आदमी आता है और पैसे देख लेता है कि कहाँ पर पैसे हैं। फिर ये दूसरे आदमी 100 रुपए लगाकर अपना हाथ अंदर डालकर वापस लाता है तो खाली पर्ची आती है। तो ये भी निराश होकर चला जाता है। फिर ये तीसरा आदमी आता है और इसके साथ भी ऐसा ही होता है। फिर ये तीनों आदमी एक जगह जाकर खड़े हो जाते हैं। फिर एक आदमी कहता है कि यह आदमी डरा हुआ, कैसे कुछ गड़बड़ लग रही है। फिर ये तीनों आदमी दोबारा जाते हैं और यह कहता है कि भाई साहब हम दोबारा ट्राई करेंगे। तो ये पहले से ही देख लेता है कि इसके अंदर 3 पर्ची है। तो ये 100 रुपए लगाकर अपना हाथ अंदर डालता है तो पर्ची आती है, फ्री है। आगे होकर देखता है तो इसके अंदर 3 की 3